रेल पटरी के ऊपर एक एप्पल का पेड़ धूप से सूख रहा था और तेज धूप के कारण उसमें आग लगने का खतरा था। एक तोता पैरट उस पेड़ को बचाने की कोशिश करती है। वो पौधे पर खूब सारा पानी डालती है और उसका ख्याल रखती है। अब पेड़ बड़ा हो जाता है और उसमें फल लगने लगते हैं। तोता उन फलों को खाती है और पेड़ पर अपना घोंसला बनाकर रहने लगती है। वो बहुत सारे अंडे देती है। फिर एक दिन उसी पटरी पर ट्रेन आ जाती है। तोता ट्रेन को रोकने की कोशिश करती है, लेकिन ट्रेन पेड़ से टकरा जाती है और पेड़ टूटकर बिखर जाता है। घोंसले के साथ अंडे भी नीचे गिर जाते हैं। लेकिन अगले ही दिन उसी पेड़ से एक नया एप्पल का पौधा उग आता है और उसमें फिर से फल लगने लगते हैं। फिर भी तोता रोने लगती है। जैसे कोई लाइक सब्सक्राइब नहीं करता, वैसे ही ये कहानी भी है।